तुझे वही कह रहा हूँ ना, बाहर जाएंगे। सही तुम कोई बांग ही लगते हो जन्म घंटा घर से पहले यार इस साइड पे आती नहीं थी गली जिसके अंदर बुढ़ा बैठा हुआ था खाना गई नहीं क्या वैसे जैसे मैं नानसा मियाँ खा के आया था जब बरसात नहीं फोटो हुए थे फोटो के वाले घर से रोटी नहीं खाते ना। अपनी स्पीड के हो गया। बाकी भाई सारी तो बात नहीं प्लेट भी खोलना उस अली के बच्चे को कहना कि चोटें ना लगी आमने सामने अपनी नजर में कराना पिस्टन में चोट पे लगाता है। कहाँ पे लगाता है ये पिस्टन वगैरह ही यहाँ पे ना वो मिट्टी मारता है इसलिए तो कह रहा हूँ प्लेट खोल लेते चल खोल ले।
में थ्रेड लग रहा है ना, इस वजह से काम नहीं होगा। देखिए थ्रेड लगाया ਤੁਸੀਂ ਸਜੀ ਸਾਥ ਕੋਲ ਕੋਈ ਜਾਣਾ ਕਰ ਲੇਕਿਨ ਵਿਊ ਵੀ ਤੇ ਇੰਜਨ ਵਾਲੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਦੋ ਸੁਰਾਖ ਪਾਉਣੇ ਨੇ ਆ ਲਾਣਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਐਲ ਸੈਂਟਰ 30 ਕੀ ਜਾਂ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਨਾ ਰੋਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਵੀ ਰੋਜ਼ਾ ਹੀ ਹੈ ਸਾਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਬਿੱਲੇ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਵੀ ਆਣੀ ਵਿੱਚ मैंने सब करो चलिए मैंने भी ਬਿੱਲੇ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਗਏ ਕਦੀ ਲੋਕ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਤੇ ਰੋਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੰਗਰ ਸੰਗਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਾਰੀ ਇਫਤਾਰੀ ਹਾਂ ਇਹ ਵੀ ਕੰਮ ਫੋਨ ਕਿੰਨਾ ਉੱਥੇ ਤੇਰਾ ਮਜ਼ਾ ਲੈਣਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਵੀ ਸੋ ਸਕਦੇ ਨਹੀਂ। ਹੋ ਫੋਨ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੈਸੇ ਬਹਿ ਜਾਓ ਨਾ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਨੀਂਦ ਆਉਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸਕੂਨ ਇੰਨਾ ਉੱਥੇ ਤੇ ਖੁਸ਼ਬੂ ਲੈਦਾ ਉੱਥੇ ਕਿਤੇ ਤਾਂ ਮਾਰ ਲੈਣੇ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਤੇ ਉੱਥੇ ਉਹ ਪਾਣੀ ਦਾ ਜ਼ਾਇਕਾ ਟੇਸਟ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਮਿੱਠਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਦੂਜਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਕਰ ਵੀ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮਜ਼ਾਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗਲਾਸ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਆ ਟੂਟੀਆਂ ਉਹ ਹੈਗਾ ਸੰਤਰੇ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਬਰਕਤ ਤੁਸੀਂ ਬਰਕਤ ਓਏ ਮੈਂ ਬੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਗਿਆ ਪਰ ਵਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਗਿਆ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਟੂਰ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੱਟ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਕਲਰ ਨਹੀਂ ਪੱਟ ਗਈ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਕਿਉਂ ਡਰ ਲੱਗਦਾ
इसे नाम जिसकी क्या मर्जी लो। ਇਦਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਲਿਖਿਆ ਇੱਥੇ। हाँ हाँ जी। जी सारी वीडियो मूव ही पानी है और वीडियो नहीं पानी। मुंह साले दी भी लाइक नहीं आने थे। मुंह साला बना के वीडियो खराब करनी है। अगे भी बनी हुई है मेरी, पूछो क्या अगे केड़ी शादी बनाई? चूड़ी दी बनाई ने, हिस्से दी बनी हुई ने। ओके यस कमांडो ठीक है। हाँ जी ओके। हम किहड़ा करा रहे हम किहड़ा करा रहे हमें तो ना है समान कोई शाफट हेलो रिंग करके चोंट में वाली शाफट पानी है थल्ले खुली पई है। रेती बनाई चावल कौन सी डालनी है? चावल 4 मिली वाली किधर है डालनी? कभी किस तरह से पैसे दो 37 वो भी है कि है चाइना को ये तो करना है। पैरों में अग लगी हुई है पैरों को भी आग लगी है। मर जा इस तरह इंदा सही बस करो चट रहे ये पॉलिश कर रहे थे वो जो। हाँ सामान वगैरह हाल कराओ उसके तो हाथ के काम है खोल वो वाला गाइड है छोड़ दो हो जाते हैं, छोड़ दो आप, एक बंदे का काम है। मीज़ों का लेके आए हो नहीं सर जाओ दोबारा जाओ कर लेते हैं तुम्हें तेरा साथ कब तक लग रहा है तेरे को क्या डर जाएगा फिर इसी तरह ना फिटिंग कर रही थी इनका टाइट कर रहा है मैं खड़े हो गए काबली तोड़ता यार चेक करना कहना था ना टाइट करने मैंने टाइट किया वो टूट गया वो कावली बेकार थे वो कितनी बेकार।
मैंने कहा टाइट नहीं हो रहा मैंने बैठा दे, छोड़ दे। देसी होता है जो इधर बना हो, गलती है ये। चलो मैं बांध आ गया। इज्जतदार मंगाना वो दे इधर। ये वैसे कोई जरूरत नहीं है टाइट करने की। टाइट ही है सजी। सेफ्टी फर्स्ट मैंने पता सी ना टाइट है। रिंग वो बोला रिंग उठा दे उधर, वो सामने से। मुझे कह रहे हो मैं इधर खड़ा हूँ। चुत लेने की थी। ओ मैल पई में कुछ मिलेगा बच्चा? बड़ा मुश्किल सवाल किया है चाचा तू। अल्लाह के नाम कहो। अल्लाह माफिया ने दिन में बाबा जी शक्ल तो कौन सेट लगन है दुकान तो डेल वेख रहे बाबा। से ठीक है मुझे रवि अच्छा मजाक ना कर, रोदे च मजाक नहीं करता। सजी वाली पथरी नहीं है। जब फोन यार होता पिछले जन्म जो टर्बो का काम करता है, कहता है इतने पथरी नहीं लगी। ऐसी जाइए फिर बाबा का टाइम था चलो बस